हाय फ्रेंड्स, मैं मनीष। आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ BMW 5 सीरीज के बारे में। तो आज के इस वीडियो में करने वाले हैं इस कार के फ्रंट ब्रेक पैड रिप्लेस। एक्चुअली इस कार में आई ड्राइव में और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर शो कर रहा है जिसके जो आगे के फ्रंट ब्रेक पैड हैं वो वर्किंग कंडीशन पे नहीं है, वो रिप्लेस कंडीशन पे हैं। यानी कि अप्रॉक्स उनका जो समय है ईयरली टाइम और जो किलोमीटर वाइज जो टाइम होता है वो पूरा हो चुका है, तो उनको रिप्लेस करना चाहिए। तो अभी हम चेंज करने वाले हैं इसके फ्रंट ब्रेक पैड। तो अभी हम खोलेंगे इसका सबसे पहले फर्स्ट प्रोसीजर में लेफ्ट साइड का व्हील। तो बेसिकली सबसे पहले जो फ्रंट में जो ब्रेक पैड रिप्लेस होते हैं उसके लिए हमें लेफ्ट साइड का व्हील खोलना होता है। तो सबसे पहले हम इसका लेफ्ट साइड का व्हील खोल के इसका फ्रंट ब्रेक पैड रिप्लेस करेंगे। उसके बाद हम करेंगे इसके राइट साइड के फ्रंट ब्रेक पैड रिप्लेस। और साथ ही साथ जो आई ड्राइव में शो कर रहा है वो किस वजह से शो कर रहा है वो भी हम आपको इस चीज़ में प्रॉब्लम को नोटिस कराएंगे। आखिरकार वो चीज़ क्या होती है जिसकी वजह से आई ड्राइव में मैसेज आता है। ओके, तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ कर दीजिए बेल आइकन प्रेस। तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो ये कार है BMW 5 सीरीज 525D E16, इसका डेवलपमेंट कोड है। और आज के इस वीडियो में करने वाले हैं इसकी फ्रंट ब्रेक पैड रिप्लेस। बर्न आउट हो चुके हैं। तो अभी मैं आपको चेक कराता हूँ इसमें जो मैसेज आ रहा है तो वो इस तरीके से है। और आप देख सकते हैं साथ ही साथ इसमें जो लाइट ऑन है वो है, ये हैंड ब्रेक लाइट ऑन है इसकी। और पार्किंग ब्रेक के साथ ये पार्किंग ब्रेक और हैंड ब्रेक और ब्रेक ऑयल के लिए एक ही इसमें इंडिकेट आता है। तो मैं आपको चेक कराता हूँ किस तरीके से इसमें मैसेज आ रहा है। तो अभी हम देखिए इन्फो सोर्स में जाकर के इसके ब्रेक पैड चेक करेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं सबसे ऊपर फ्रंट ब्रेक पैड ये शो कर रहा है। फ्रंट ब्रेक पैड जो हैं वो बिल्कुल बेकार हो चुके हैं और ये -15,000 किलोमीटर ओवर भी चल चुकी है गाड़ी। ओके, तो अभी हम इसको रिप्लेस करेंगे इसके फ्रंट ब्रेक पैड। तो इसको रिप्लेस करने के लिए हमें खोलना होता है इसका सबसे पहले फर्स्ट लेफ़्ट साइड का व्हील। तो इसको खोलने से पहले आपको कार को स्विच ऑफ करना है, की को आउट करना है लॉक से। और अभी हम खोलेंगे इसका ब्रेक पैड। तो ये कार है BMW 5 सीरीज E60, इसका डेवलपमेंट कोड। और इस जगह पर फिटिंग है इसके ब्रेक पैड। तो ब्रेक पैड में इस साइड है इसका ये लॉक वाला ब्रेक पैड जो कि आपको इस तरीके से कैलिपर पिन में, कैलिपर के पिस्टन में इस तरीके से आपको फिक्स करना है दबा करके। तो ये इस तरीके से यहाँ पर फिक्स हो जाता है। और जो उसका ब्रेक पैड सेंसर है ये भी आपको रिप्लेस करना होता है क्योंकि जो उसका पुराना सेंसर है ये इस तरीके से घिस जाता है जिसकी वजह से इसके BMW के आई ड्राइव में शो करता है ब्रेक पैड बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। तो ये इसका न्यू सेंसर है जो कि हम रिप्लेस कर रहे हैं। और ये हमने लगाया हुआ है इसके कैलिपर पर इस तरीके से, यानी कि इसके ब्रेक पैड में ये सेंसर फिक्स है। तो ये इस जगह पर फिक्स हो गया है। और जैसे ये ब्रेक पैड इतना घिस जाएगा उसके बाद ये सेंसर टच हो जाएगा तो ये इंडिकेट करने लगेगा कि गाड़ी के ब्रेक पैड ख़राब होने वाले हैं। ओके, तो अभी हमने इस तरीके से इसका सेंसर और ब्रेक पैड लगा दिए हैं। तो अभी हम इस कैलिपर को फिक्स करेंगे। तो फिक्स करने के लिए ये आप देख सकते हैं इस जगह पर इसके वोल्ट हैं, इस जगह पर। तो ये 2 वोल्ट हैं इसके जो कि आपको इस कैलिपर में कसने हैं, इसके कैलिपर पिन की जगह पर। तो अभी हम लगाएंगे इसके कैलिपर को इस तरीके से। और ये आपको काफ़ी केयरफुल तरीके से इस तरीके से आपको लगाना जिससे कि इसका जो सेंसर का वायर है वो ख़राब ना हो, खिंच ना जाए। और इस साइड इसका दूसरा ब्रेक पैड है। और बाकी के ये हैं इसके पुराने ब्रेक पैड जो कि ख़राब हो चुके हैं। तो ये मैं आपको अभी चेक कराता हूँ इसके न्यू ब्रेक पैड से। तो ये देखिए ये है इसका नया ब्रेक पैड और ये है इसका पुराना ब्रेक पैड। तो ये काफ़ी डिफरेंट है इसके साइज़ में। ये काफ़ी बिल्कुल ही वन आउट हो चुका है। और ये देखिए तो ये था इसका जो डिफरेंट। तो ये ख़राब हो चुका है बिल्कुल। ये हम इसमें रिप्लेस कर रहे हैं। और साथ ही साथ आपको ब्रेक पैड के साथ आपको रिप्लेस करना होता है इसका ये सेंसर। तो ये सेंसर भी हम इसमें रिप्लेस कर रहे हैं इस जगह पर। इसका एक ब्रेक पैड और दूसरा ब्रेक पैड हमने लगाया हुआ है इसके इस साइड में। और साथ ही साथ हमने लगा दिया इसका न्यू सेंसर। तो अभी इस व्हील को हम फिटिंग करने के बाद रिप्लेस करेंगे इसके राइट साइड के ब्रेक पैड जो कि अभी हम खोलेंगे इसका ये राइट साइड का व्हील। तो इसको खोलने से पहले अभी हम पहले लेफ़्ट साइड के व्हील को बिल्कुल फ्री कर देते हैं चेक करके। ओके, और फिर करते हैं इसको फिटिंग। तो यहाँ पर अभी हमने इस कार के जो भी फ्रंट ब्रेक पैड थे वो रिप्लेस कर दिए हैं राइट साइड और फ्रंट लेफ़्ट साइड में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी हमने कार को स्टार्ट किया हुआ है। और यहाँ पर जो अभी लाइट है इसकी जो कि एयरबैग है, तो एयरबैग का काम अभी हम नहीं करने वाले हैं। ओनली हम इसमें ये ब्रेक लाइट
जो आ रही है इसको ऑफ़ करेंगे। तो इसको ऑफ़ करने के लिए अभी हम आपको चेक कराते हैं। इसका ब्रेक पैड हमने चेंज कर दिया है, ब्रेक पैड 1 दिखा रहा है, तो इसमें मैसेज भी आ रहा है। इसमें जो सेंसर था उसको भी चेंज किया हुआ था, और इन सारी चीज़ों को चेंज करने के साथ साथ आपको इसमें स्कैनर लगा करके जो भी इसके फोल्ड कोड होते हैं, इन फोल्ड कोडों को इस तरीके से आपको हटाना होता है। ये इसका पूरा कोड आ चुका है। तो सप्लीमेंट्री जो अभी हमने रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया हुआ था मर्सिडीज का, सेम इस तरीके से इसके एयरबैग में भी सिस्टम में फॉल्ट है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में भी 6 फॉल्ट हैं। तो बेसिकली सबसे ज़्यादा इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में जो फॉल्ट कोड आते हैं वो आते हैं इसमें ग्लो प्लग के, और एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम में भी आप देख सकते हैं जो फॉल्ट कोड था, जो फॉल्ट कोड है वो है इसमें ब्रेक पैड वेयर का, यानी कि जो ब्रेक पैड इसमें ख़राब हो चुके हैं जो हमने रिप्लेस किए हैं, सेम वही फॉल्ट है एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम में। तो ये मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ। ये देखिए एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम में है ब्रेक पैड वेयर सेंसर फ्रंट एक्सल। तो ये हमें क्या करना है, इसका आपको एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर जाकर के आप उसको ओके करेंगे, क्लियर DTC करेंगे, यस ओके, रीड फोल्ड कोड करेंगे। तो जो DTC था वो नो फोल्ड कोड हो चुका है। तो इस तरीके से आप इस कार को स्कैन करके जो भी इसमें छोटे छोटे फोल्ड्स हैं इनको आप क्लियर कर सकते हैं। और यहाँ पर जो एयरबैग का लाइट है, ये जो लाइट ऑन है, इस लाइट को किस तरीके से आपको ऑफ़ करना है ये हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, फॉल्ट रिपोर्ट पे जाने के बाद में आपको जाना है, तो ये आप देख सकते हैं इंटरनल कंट्रोल यूनिट फॉल्ट है इसमें, यानी कि इसका जो कंट्रोल मॉड्यूल है वो ख़राब है, उसकी या तो वायरिंग चेक होगी या फिर इसमें हमें चेक करना होगा इसका कंट्रोल मॉड्यूल। तो बेसिकली इनके कंट्रोल मॉड्यूल इजीली ख़राब नहीं होते, बट इनमें जो प्रॉब्लम आती है मेजर वो आती है इसमें वायरिंग की। तो वायरिंग ही इसमें चेक करनी पड़ेगी। लेकिन अभी हमारे पास जो गाड़ी आई हुई है ओनली वो आई थी ब्रेक के लिए, तो अभी हम इसमें ओनली ब्रेक का काम कर रहे हैं। बाकी इसके ग्लो प्लग भी ख़राब है, एयर मास सेंसर भी ख़राब है, ये 4-5 फॉल्ट हैं इसमें, अभी 5 फॉल्ट ऊपर शो कर रहा है। तो ये था इस तरीके से इसका कुछ छोटा सा एक स्टेप। तो उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो हमने किया था इस कार में एक छोटा सा वीडियो जो कि था एक ब्रेक पैड से रिलेटेड, फ्रंट ब्रेक पैड का जो इसमें साइन आ रहा था वो मैंने आपको एक स्कैनर से कनेक्ट करके आपको बताया कि छोटे से स्टेप में आप इसके ब्रेक पैड को रिप्लेस कर सकते हैं, और साथ ही साथ उसके सेंसर को आपको रिप्लेस करना चाहिए जब भी आप इसमें ब्रेक पैड रिप्लेस करते हैं। ये इसका एक सर्विस का एक प्रोसीजर है, जब भी आप इसमें ब्रेक पैड रिप्लेस करते हैं फ्रंट या रियर, तो उसके साथ साथ आपको उसमें जो सेंसर है वो आपको रिप्लेस करना ही चाहिए, उसके बाद ही आप इसको क्लियर DTC कर सकते हैं। ओके, तो उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।